हेलो फ्रेंड्स, अगर कोई एरोप्लेन एयरपोर्ट पे खड़ा रहेगा, अगर साल भर उस एयरपोर्ट में खड़ा रहे बिना उड़ान भरे, तो उसको कोई रिस्पेक्ट करेगा? नहीं करेगा। उसका सम्मान तभी है जब वो आसमान में लहरों को चीरता हुआ आगे निकलेगा। अगर कोई पानी का जहाज़ अपनी बंदरगाह में खड़ा रहे तो उसका कोई रिस्पेक्ट करेगा? नहीं करेगा। उसका सम्मान तभी होगा जब वो समंदर में पानी की लहरों को चीरता हुआ आगे निकलेगा। तो थोड़ा रिस्क तो लेना पड़ता है। समंदर में भी रिस्क है, आसमान में भी रिस्क है, तो थोड़ा रिस्क तो लेना पड़ता है, तभी आपको कोई रिस्पेक्ट करेगा। अगर चुपचाप खाली बैठे रहोगे तो कोई आपको रिस्पेक्ट नहीं करेगा। हमारे अंदर भी बहुत पोटेंशियल है, बहुत एनर्जी है, गॉड गिफ्टेड बहुत एनर्जी है। हम लोग उसका यूज़ नहीं करते, इसलिए हमें रिस्पेक्ट नहीं मिलता। और हम लोग चाहते हैं कि हमें दूसरों से रिस्पेक्ट मिले, आदर मिले, तो हमें भी कुछ करना होगा। तभी तो हमारे अंदर ऐसा कौन सा क्वालिटी है जिसके लिए हमें रिस्पेक्ट किया जाए। इस इशू के रिगार्डिंग मैं आपको एक स्टोरी बताता हूँ। एक राजा अपने राज्य से दूसरे राज्यों में घूमने के लिए गया, दूसरे राज्यों में विज़िट करने के लिए गया, दूसरे किंगडम में। तो वहाँ पे जाके देखता है कि एक राज्य में बहुत सारे तोता है, पैरट्स हैं। तो जो दूसरे राज्य के राजा थे, तो उन्होंने देखा इस राजा को पैरट्स बहुत पसंद है, तो वो राजा इस राजा को 2 छोटे छोटे पैरट्स गिफ्ट करते हैं। 2 तो लेके आ जाता है। ये राजा घूम फिर के आ जाता है, बहुत सारे देश घूमता है और फिर वापस आ जाता है। तो आके एक बगीचे में, एक गार्डन में वो 2 पैरट्स को रखता है और उन दोनों पैरट्स को ट्रेनिंग के लिए एक ट्रेनर को भी बुलाता है, एक ट्रेनर को भी रखता है। तो वो राजमहल से देखता है पैरट्स को, अच्छा लगता है, और ट्रेनर उनको ट्रेनिंग देता है। बहुत समय निकल जाता है। उसके बाद वो ट्रेनर आके राजा को बोलता है, राजा साहब, दोनों पैरट्स में से एक पैरट उड़ पा रहा है, बहुत ऊंची आसमान में उड़ान भर रहा है, पर एक पैरट उड़ता ही नहीं है, टहनी में बैठा रहता है। तो राजा बहुत चिंतित हो जाते हैं, कहते एक पैरट उड़ रहा है और एक तोता नहीं उड़ रहा है, ये तो बहुत समस्या की बात है, इतने प्यारे प्यारे 2 तोते हैं मेरे। तो वो फिर अपने राज्य में जितने भी ट्रेनर्स थे सबको बुलाते हैं, कहते हैं कि अगर कोई इस पैरट को उड़ाएगा तो मैं उसको प्राइज़ दूंगा। तो सभी ट्रेनर्स आते हैं एक एक करके, सभी ट्रेनिंग उसको उड़ाने की कोशिश करते हैं, पर कोई उड़ा नहीं पाता। वो तोता बड़ा हो जाता है फिर भी कोई उड़ा नहीं पाता। तो एक गांव से एक फार्मर को बुलाते हैं, जो गांव का आदमी था। तो वो कहता है मैं उड़ा दूंगा। तो कहते ठीक है। तो उसको एक दिन समय देते हैं बगीचे में। अगले दिन देखता है राजा सुबह सुबह अपने राजमहल से देखते हैं दोनों तोते आसमान में उड़ान भर रहे हैं। राजा को बहुत अच्छा लगता है। उस किसान को बुलाते हैं, फार्मर को, कहते हैं मेरे राज्य में इतने सारे ट्रेनर्स हैं, सबको मैंने चांस दिया पर कोई नहीं उड़ा पाए, इतने अच्छे अच्छे ट्रेनर्स हैं, तुमने ऐसे ये कमाल कैसे कर दिया? तो वो फार्मर कहता है, इस राजा साहब, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, वो जिस टहनी पे बैठता था ना, उस टहनी को मैंने काट दिया। तो फ्रेंड्स, हमें रिस्पेक्ट पाने के लिए हमें अपने कंफर्ट ज़ोन को छोड़ना होगा। जैसे वो तोता अपने कंफर्ट ज़ोन में टहनी में बैठा रहता था, जब भी टहनी काट दिया तो उड़ने लगा। तो हमें भी अपने फैमिलियर सिचुएशन से बाहर निकलना होगा, थोड़ा अननोन को रिवील करने की कोशिश करना पड़ेगा, तभी हमें रिस्पेक्ट मिलेगा। हमें अपने कंफर्ट ज़ोन से बाहर निकलना होगा, तभी हमें कुछ मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, मेरा अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कमेंट में कोई भी क्वेश्चन हो मुझसे पूछिए, मैं उन क्वेश्चंस का आंसर देने की कोशिश करूँगा और आप लोगों को हमेशा मोटिवेट करता रहूँगा। अगर आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, तो मैं भी खुद भी मोटिवेट होता रहूँगा। थैंक यू।